तो ये अनबॉक्सिंग है रेड गियर शैडो ब्लेड की। कभी कभी इसकी प्राइस 2500 से 2300 के बीच में रहती है। मैंने इसको लिया था 2360 रुपये का अभी सेल में। कुछ जैसे कि MK853 मैकेनिकल कीबोर्ड इसका मॉडल नेम है। इस पर क्या लिखा है ये, कंटेंट मैकेनिकल ब्लू स्विचेस क्लिकी कीज। तो भाई ये ब्लू स्विचेस है और क्लिकी है इसमें। और कुछ जानने के लिए वैसे इसमें क्या है, डुअल शॉट क्लिक। अच्छा डुअल शॉट क्लिक है, अच्छी बात है। अच्छा इसमें 22 मोड है, लाइट वाली RGB एंटी गोस्ट। मतलब वो नहीं होता कि जैसे दाग लग जाते हैं तो कुछ छूते हो तो वो निशान रह जाते, तो उसमें नहीं रहेंगे। एंटी गोस्ट है सारे के सारे की। और विंडोज़ लॉक भी है, जैसे मान लो तुम गेम खेलते हो और कोई तुम्हारा चूतिया दोस्त आके इसमें उंगली करने लगता है, विंडोज़ की दबाने लगता है, तुम्हारा पॉपअप खुल जाता है। वो इसमें फंक्शन है कि तुम उसमें बंद कर दो तो चाहे वो इसमें उंगली करता रहे, कुछ नहीं होगा। ठीक है। और क्या है, मेटल बॉडी भैया, बिल्कुल पत्थर की बॉडी, पत्थर नहीं कहते हैं, लोहे की बॉडी है भाई की। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और रिस्ट पैड भी है, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं रिस्ट पैड है यहाँ पे। और मीडिया की भी है यहाँ पे, कम गाना ये रहा मीडिया की, यहाँ पे है गाना वॉल्यूम कम ज़्यादा, गाना आगे पीछे। ठीक है। और क्या है, माइक्रो, पता नहीं क्या लिखा है, माइक्रो सपोर्टेड। क्या होता है भाई, इतना तो मुझे भी नहीं पता भाई। चलो पैकेजिंग तो काफ़ी अच्छी है। अमेज़ॉन की पैकिंग तो हमेशा अच्छी होती है। कीबोर्ड अच्छा है, तो वैसे फील है कीबोर्ड में कि महंगा कीबोर्ड है, थोड़ा 2500 रुपये का है। तो भाई कीबोर्ड में तो मेरे पास कीबोर्ड तो बहुत सारे हैं, खोलते हैं देखते हैं भाई क्या क्या आता है। ये रहा इसकी सील, बस हो गया। उसके बाद इसको करते हैं ओपन। तो सही, ओह माय गॉड, सो कॉल्ड मैनुअल। किसी काम का नहीं, किसी काम का नहीं। स्टिकर भाई जिसको लगाना लगाया ना, मैं तो नहीं लगाता भाई कोई भी स्टिकर। ये रहा प्यारा कीबोर्ड और ये रहा इसका रिस्ट पैड। बाकी बॉक्स में क्या है, ओह नाइस, कीज निकालने की है दे रखा, बहुत अच्छी बात। और कीबोर्ड में कुछ है नहीं, खाली इसको डालो अंदर, इनको भी डालो अंदर। ठीक है, बाकी तो कुछ है नहीं, बंद करता। इसको भी रख देते ना एक मिनट। ये देखो इनके पन्नी को भी अंदर रख देते, खोलेंगे इसको। कीबोर्ड काफ़ी अच्छा है, मतलब वजनदार कीबोर्ड है भाई, मुझे अच्छी चीज़ लगी इसकी। तो भाई ये रहा अपना कीबोर्ड। लगाते हैं पैड को। पैड में कुछ नहीं है, ऐसे इसको कैसे लगता है, कैसे अच्छा ये फंसता है इसमें। भाई लगता कैसे है, लगता कैसे, अच्छा ऐसा लगता है ये। इसको थोड़ा समझना पड़ेगा, मैं लगा नहीं पा रहा। लेट्स ट्राई।
इसको कैसे लगाते हैं इसको। अच्छा, तो थोड़ा सा इसको प्रेस करना पड़ता है, जो है ना इधर इसको प्रेस करना पड़ता है। तो इसकी पावर कॉर्ड ब्रीडेड केबल है, खींचेगी नहीं, और काफ़ी लंबी भी है, जैसे देख सकते हो काफ़ी लंबी है, कोई दिक्कत नहीं किसी को। यह है इसका मल्टीमीडिया की, गाना आगे पीछे, वॉल्यूम अप डाउन, वही वही नंबर लॉक, कैप्स लॉक, पेज अप डाउन, और यहाँ पे रेड गियर का लोगो। क्लिक के साउंड सुन लो। मैं देखो ये मेरा रेजर का V3 है ना, शायद उसी इधर है, नहीं यार थोड़ा नॉइसी सा है ये, थोड़ा सा, लेकिन यार वो 10,000 रुपये का आता है, ये 2500 रुपये का, फ़र्क है। क्लिक उसके सुनो थोड़े से स्मूथ, इसके देखो थोड़े से कच कच। तो बहुत लोगों को ऐसे पसंद है, मुझे खास पसंद नहीं क्लिक्स के साउंड। और बाकी कीबोर्ड तो डिसेंट सा है, कुछ ना बुरा है ना अच्छा है। 2500 में क्या एक्सपेक्ट करते तुम। रिस्ट पैड भी दिया है, और ऐसा कुछ ख़राब सा रिस्ट पैड नहीं, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा। अच्छा, थोड़ा सा वजनदार कीबोर्ड भी है, जैसे मज़ा आएगा चलाने में। देखो इसकी सही है। हाँ, 2500 में आई डेफिनेटली रिकमेंड एनीवन टू बाय दिस। थोड़ा सा साउंड में मुझे लगता है थोड़ा सा रेड गियर को काम करना चाहिए, लेकिन क्या पता ब्लू स्विच की बात यही हो, इसके स्विच जो हैं ब्लू वाले हैं। लेकिन ये देखिए यहाँ पे कम है, इसको लगाते ही समय देखो, ये देखो पता नहीं। हाँ, ब्लू स्विच के काम ही ये हो सकते हैं कि भाई यही काम हो ब्लू स्विच का, आई डोंट नो, लेकिन अच्छा है। कीबोर्ड इज़ क्वाइट डिसेंट। इस प्राइस रेंज में तुम इससे अच्छा एक्सपेक्ट नहीं करते हो, ठीक है, तो ऑफ कोर्स यू कैन गो विथ इट। अच्छा, RGB देख लें क्या इसकी, 1 मिनट चलाता हूँ इसकी RGB, 1 मिनट रुक जाओ। देखो RGB इसकी ऐसी है। अरे हाँ, करंट तो नहीं लगता ना, तो बहुत सारे कीबोर्ड में करंट भी लगता है। देखो RGB चेंज करते हैं इसकी, ये देखो जो यहाँ पे ये 4 चीज़ें ब्राइटनेस वाली हैं, और ये शायद मोड बदलने के लिए चेक करते हैं। हाँ, ये बदलने वाली है। क्वाइट ब्राइट है यार, अच्छी। मैं लाइट बंद करके देखूँ एक बार, मैं लाइट बंद करके दिखाता हूँ आप लोगों को। भाई मेरा रेजर तो अलग ही ग्लो कर रहा है भाई वो। अच्छा, चलो देखते हैं। इसकी मल्टीमीडिया स्विच है, इसका तो कोई काम। इसकी ब्राइटनेस देखते हैं कितने मोड है, कुछ हो ही नहीं रहा। अच्छा, ब्राइटनेस कम हो रही थी, क्या सीन है। पूरी तरीके से बंद नहीं कर सकती इसकी ब्राइटनेस को, जहाँ तक मुझे लगता है। पूरी तरीके से बंद नहीं कर सकते। बाकी देखते हैं कुछ बदल रहा है, कुछ फर्क तो नहीं हुआ यार। इसके मोड्स में मोड वाली की कौन सी है, ये ट्राई करें। M2, अच्छा हाँ, गलती हो गया। क्या है भाई, अबे अरे ये क्या है भाई, मैं दोबारा लाऊं क्या भाई साहब। अजीब सी बात है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा इनका। M1 करते ही ये बंद हो जाता, फिर M1 दबाऊं तो कुछ हो नहीं रहा, M2 भी कुछ नहीं हो रहा। पता नहीं भाई क्या है, आई डोंट नो, कुछ समझ भी नहीं आ रहा।
इसको दबा के नहीं तो कम हो रही है नहीं ज़्यादा हो रही है इसमें, लेकिन बराबर RGB चल रही है। इसमें तुम कुछ भी करोगे, ये देखो, ये पता नहीं क्या मेरे रेजर का सही है भाई। अब दोबारा आऊँगा तो चल जाएगा। देखो F1 चेंज, क्या है ये? पता नहीं भाई, क्या पता मैनुअली कंट्रोल होता, अंदर से सॉफ्टवेयर से होता हो, लेकिन सॉफ्टवेयर वाला इतना तगड़ा नहीं लग रहा भाई मुझे कि भाई इसको सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी। G1, ओ ओ ये देखो, ये देखो, ये देखो, G1 गेमिंग मोड, फर्स्ट गेमिंग मोड, G2, ओ अब G3, G4, G5, G6, G7, कुछ नहीं हुआ। इसको दबाती बूम, G1 पे तो जल जा रहा है, और G2 पे, और ये दबाया तो पता नहीं भाई, अलग ही सीन। हाँ लेकिन ठीक है, इस प्राइस रेंज में ठीक है। 2500 रुपये में एक डिसेंट सा कीबोर्ड है। मेरा रेजर भाई अलग ही दिख रहा है, बवाल। देखो इस प्राइस रेंज में बुरा कीबोर्ड तो नहीं लगा मुझे, कह सकता हूँ डिसेंट सा कीबोर्ड है, प्राइस भी अच्छी है इसकी, और यू कैन डेफिनेटली ट्राई। और अच्छे मतलब मैकेनिकल स्विच है, अच्छा खासा रिस्पॉन्स भी है इसका, कोई बुरा नहीं। बस मुझे RGB समझ नहीं है, क्या पता मैनुअली नहीं होता और सॉफ्टवेयर से होता, बाकी तो नहीं पता। जैसे कीबोर्ड वर्थ इट है 2500 रुपये का, यू कैन ट्राई। अच्छा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।